الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم أوفِ بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون اے بني إسرائيل یاد کرو میرے انعام کو التی انعمت علیکم جو میں نے تمہارے اوپر کیا وَأُوفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ اور تم میرا وعدہ پورا کرو میں تمہارا وعدہ پورا کروں گا وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ اور مجھ ہی سے ڈرو اور ایمان لاؤ اس چیز پر جو میں نے نازل کی ہے جو تصدیق کرنے والی ہے اس چیز کی جو تمہارے ساتھ ہے وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ اور تم اس کے ساتھ کفر کرنے والے سب سے پہلے کافر نہ بنو وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا اور میری آیتوں کے بدلے میں کم قیمت وصول نہ کرو یا میری آیتوں کو تھوڑی قیمت میں نہ بیچو وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ اور مجھ ہی سے ڈرو وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ اور حق اور باطل کو آپس میں خلط ملط نہ کرو وَتَكْتُمُ الْحَقَّ اور نہ ہی حق کو چھپاؤ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ حالانکہ تم جانتے بھی ہو وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ اور نماز قائم کرو وَآتُوا الزَّكَاةَ زکات دیا کرو وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیا کرو اتامرون الناس بالبر کیا تم لوگوں کو حکم دیتے ہو نیکی کا وطن سون انفسکم اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو وانتم تتلون الکتاب اور تم کتاب بھی پڑھتے ہو اس کی تلاوت بھی کرتے ہو افلا تعقلون کیا تم عقل نہیں کرتے واستعینوا اور مدد چاہو مدد طلب کرو بالصبر والصلاة صبر سے اور نماز سے وانها لکبیرۃ بے شک یہ بہت بھاری اور مشکل کام ہے الا علی الخاشعین سوائے ان لوگوں کے جو ڈرنے والے لوگ ہیں یہ کون لوگ ہیں الذین یظنون انہم ملاقو ربہم یہ وہ لوگ ہیں جو یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں وانہم الیہ راجعون اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں پانچویں رکوع کی ابتدا ہو رہی ہے اللہ کی توفیق سے اور جو اس سے پیچھے چوتھا رکوع تھا جس کے اندر قصہ آدم و ابلیس کا ذکر ہوا اس میں جو مختلف باتیں کہی گئی تھیں اس میں ایک بات جس کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا گزشتہ درس کے اندر
कि इसमें जो यहूद हैं ख़ास तौर पर और बनी इसराइल को आईना दिखाया गया है, उनको भी इशारा किया गया है कि दुनिया में दो किरदार हैं। गलती हर शख्स से होती है। इब्तिदाई आफरीनश दो किस्म के किरदार सामने आते हैं, एक इबलीस का किरदार है और एक आदम अलैहिस्सलाम का किरदार। दोनों से गलती हुई, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम की गलती की बुनियाद निसियान था और इबलीस की गलती की बुनियाद तकब्बुर था। अब गलती की बुनियाद भी मुख्तलिफ है और फिर गलती करने के बाद उसका जो बाद में रद्द अमल है वो भी मुख्तलिफ है। बाद में एक ने माफ़ी मांग ली, एक ने मोहलत मांग ली। तो यहूद को असल में ये बताया जा रहा है कि तुम अपने अमल पर, अपनी नीयतों पर और अपने किरदार पर निगाह डालो कि तुम्हारा किरदार कौन सा है। क्या तुम आदम अलैहिस्सलाम के किरदार पर हो या इबलीस के किरदार पर हो, तो इन दोनों में से तुम्हारा किरदार कहाँ है, तुम कहाँ फिट बैठते हो। तो उनको बता के आगे फौरन ही वो इब्तिदा कर दी गई है उस हुक्म की, जिसको मुफस्सिरीन किराम ने यहाँ पे ये समझा है और बजा तौर पर समझा है कि यहूद को और बनी इसराइल को चार्ज शीट किया गया है अल्लाह करीम ने। यहाँ से जो आयत नंबर 40 से ये रुकू शुरू हो रहा है और आयत नंबर 141 तक, 14वें 15वें रुकू तक, अब ये एक ही सिलसिला कलाम चलता है। इसके अंदर मुख्तलिफ बातें हुई हैं, उनके इनामात का जिक्र हुआ है बनी इसराइल के, उनके गुनाहों का जिक्र हुआ है। और अल्लामा साबुनी जिनकी एक किताब है सफवातुत तफासीर, वो फरमाते हैं कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने 10 इनामात का जिक्र किया, 10 फजीलतों का जिक्र किया है, यानी बनी इसराइल की 10 फजीलतें, 10 इनामात, 10 गलतियाँ उनकी, गुनाह उनके, और फिर 10 सजाओं का जिक्र है। हो सकता है ये गिनती इस तरह से पूरी हो जाती हो, लेकिन बहरहाल जब किसी कौम पर या किसी शख्स पर फर्द जुर्म आयद की जाती है तो उसको पूरी उसके जरायम की फहरिस्त बताई जाती है। उसमें वो भी बताया जाता है कि तुम्हारे ऊपर कौन कौन सी नेमतें, कौन कौन से मौाक़े, कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ तुझे दी, तुम्हें दी गई, वो भी बताई जाती हैं, और साथ ही साथ उनके जरायम की फहरिस्त बताई जाती है और फिर सज़ा का ऐलान किया जाता है। तो यही बिल्कुल उसलूब अल्लाह करीम ने बयान फरमाया है इसके अंदर। लेकिन इसमें जो ये वाला रुकू है जो अब से शुरू हो रहा है, जो मैंने आपके सामने तिलावत किया, 5वां रुकू आयत नंबर 40 से लेकर 46 तक, ये वाला रुकू जो है ये इसमें भी एक इब्तिदाई की हैसियत रखता है कि इसके अंदर एक उमूमी तौर पर फजीलतों का आगाज़ तो हुआ, लेकिन आगाज़ में अल्लाह ताला ने फजीलत का जिक्र उस एतबार से नहीं किया जिसने एतबार से 6ठे रुकू की इब्तिदा में किया। तो यहाँ पर गोया जो दावत का अंसर है, जो नरमी का पहलू है, चार्ज शीट करने से भी पहले उनके किरदार की तरफ इशारा करते हुए, उनके जो ट्रैक रिकॉर्ड था, उनका जो माजी है उसकी तरफ और उनके मौजूदा किरदार की तरफ इशारा करते हुए उनको सिर्फ ये कहा गया है कि तुम अगर राह रास्त पे आना चाहते हो तो अब भी आ जाओ, गोया ये मौका मौजूद है। तो इससे अल्लाह करीम एक ऐसा उसलूब भी हमें दे रहे हैं कि जब भी किसी को दावत देनी हो तो हमेशा उसका पॉजिटिव पहलू, उसके किरदार का पॉजिटिव पहलू, उसकी वो चीज़ें जो जिनके अंदर इस्लाह की गुंजाइश है वो सामने रख के पहले बहुत पोलाइटली उनको दावत दी जाए, और अगर कोई शख्स उस दावत पर कान नहीं धरता तो फिर उसके बाद उसकी जरायम की फहरिस्त भी बताई जा सकती है और उसके लिए सज़ा का ऐलान भी किया जा सकता है और उसके ख़िलाफ़ कोई भी तर्ज़ अमल इख्तियार किया जा सकता। जब हम बनी इसराइल या यहूद की बात करते हैं तो ये बड़ी अजीब व गरीब कौम है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के साथ ये अपनी नस्बत जोड़ते हैं और नस्लन इनकी नस्बत उधर ही जुड़ती है, इसलिए कि इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था। इसर और एल दो लफ्ज़ों का मजमूआ इब्रानी ज़ुबान में, और कहते हैं कि इसर का मतलब बंदा और एल का मतलब अल्लाह, तो अल्लाह का बंदा वही जो हम अरबी में अब्दुल्ला कहते हैं, अल्लाह का बंदा वही माना इब्रानी के अंदर इसराइल का। इसी एतबार से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम या आपका जो लकब था वो इसराइल था। अब ये अपने आप को बनी इसराइल कहते हैं और अल्लाह करीम ने जो बात, जो खिताब फरमाया है वो बनी इसराइल से फरमाया है। हालांकि इस नस्ल के अंदर जब हम इसको बनू इसहाक कहते हैं कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे,
हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के आगे 12 बेटे थे, और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों से जो कबाइल आगे चले हैं वो सारे के सारे यहूद या बनी इसराइल कहलाए हैं, जो हज़रत याकूब की औलाद में से। वैसे तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी पैगम्बर, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम भी पैगम्बर, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम भी पैगम्बर, ये पूरा ख़ानदान जो है जद्दुल अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, फिर उनके बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम भी पैगंबर। लेकिन जब हम बनी इसराइल की बात करते हैं तो बनी इसराइल तो वो होंगे जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से होंगे। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से जो सबसे पहले पैगंबर हुए हैं वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हुए, और उनसे जो आखिरी पैगंबर हुए हैं उस नस्ल में से वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। और मुअर्रिखीन का ख्याल ये है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से लेकर जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक कमोबेश 4000 अंबिया आए, 4000 नबी, एक लंबा सिलसिला था। फिर अल्लाह ताला ने इनको ऐसी फजीलत भी अता की, एक तो ये दीनी सियादत थी जो अल्लाह ताला ने इनको अता फरमा दी, जाहिर है जिस खानदान के अंदर नबूवत आ नहीं जाए बल्कि नबूवत का सिलसिला चल पड़े, और दसियों बीसियों नहीं बल्कि हजारों जो हैं वो अंबिया मबूस हो जाएं, तो फिर इसका मतलब है सियादत तो पक्की पक्की उस खानदान को मिल गई। दीनी तौर पर जो भी बात होगी वो उन्हीं की, अल्लाह ताला ने उनको ये फजीलत अता की। और दूसरी फजीलत जो थी वो दुनियावी एतबार से भी थी। अगर आप तारीखी एतबार से बनी इसराइल की तारीख का जायजा लें तो उसके एक उसके अंदर एक किंग्स पीरियड आता है बाकायदा। अल्लाह ताला ने एक लंबे अरसे तक इनके अंदर बादशाहत जो है वो जारी कर दी। दुनियावी एतबार से भी ये लोग बादशाह होते थे, अल्लाह ताला ने सब कुछ इनको अता किया हुआ था, और दीनी तौर पर भी सब कुछ अता हुआ था। और फिर चूंकि ये लोग इनमें से बेशतर लोग जो थे वो उलमा होते थे, तौरात इनमें आई, इंजील इनमें आई, और जितनी किताबें थी ज़बूर भी इन्हीं में आई, दाऊद अलैहिस्सलाम पर जो नाजिल हुई सारी किताबें इन्हीं के पास थी, और ये उनकी तिलावत भी करते थे, ये उलमा भी थे। लिहाजा इनका हर एतबार से लोगों के ऊपर एक रोब और दबदबा था। और फिर जब ये मदीना के अंदर यहूद आए हैं ख़ास तौर पर, तो ये एक ख़ास मकसद के लिए आए। तौरात के अंदर इंजील के अंदर जा बजा तज़किरा था कि एक आखिरी नबी आने वाले, ये उम्मीद रखते थे कि वो भी हमारी नस्ल में से होंगे। और फिर इनको ये भी मालूम था कि यसरब जो है वो दारुल हिजरा होगा उस आखिरी नबी का, कि वो हिजरत करके वहां पे आएंगे, जहां भी वो ज़हूर पज़ीर होंगे, जहां भी मबऊस होंगे, जहां भी अल्लाह ताला उनको नबूवत अता करेगा, लेकिन वो हिजरत करके यहां पे आएंगे। ये अपनी जो पहली किताबें हैं उनमें से वो सारी चीजें जहां जहां इशारात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के हुए उनसे ये लोग जानते थे, लिहाजा ये मुख्तलिफ जगहों से आके यहां पर आबाद हो गए थे। ये अलग बात है कि इनको जिल्लत व मस्कनत, जिसका कुरान ने जिक्र किया है कि इनको बार बार जो है वो देखनी पड़ी और इनको सामना करना पड़ा, और उसमें इनका जो हैकले सुलेमानी है वो भी तबाह किया गया, एक दफ़ा तबाह किया गया, दूसरी दफ़ा तबाह किया गया, और ये भी तारीख का हिस्सा है। और दुनियावी गलबे के एतबार से आप ये समझ लें कि ये उस वक्त जवाल का शिकार थे जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, दुनियावी गलबे के एतबार से। लेकिन दीनी तौर पर चूंकि सिलसिला और कोई था ही नहीं, इनको इनकी किताबों में बताया गया था कि एक नबी आने वाले हैं और उस नबी के साथ जो लोग होंगे वो लोग फतह हासिल करेंगे, फिर से वो गलबा हासिल करें। लिहाजा ये सब लोग आके, यहूद के बड़े बड़े जो तीन कबाइल आके बैठ गए थे मदीना के इर्द गिर्द, बनु नज़ीर, बनु कैनुका और बनु कुरैज़ा, ये आके वहाँ बैठ गए थे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अव्वलीन मुखातिब थे, कुरान के जो अव्वलीन मुखातिबीन थे, वो तो मुशरिकीन मक्का थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ लाए हैं तो यहाँ पे आके दो किस्म के मुखातबीन थे, एक तो मुशरिक ही थे जो औस और खजरज के कबाइल वहाँ पे मौजूद थे, और दूसरी किस्म के जो लोग थे वो ये यहूद थे और ये उलमा थे। औस और खजरज वो बिल्कुल उसी तरह से जाहिल थे जिस तरह से मुशरिकीन मक्का जाहिल थे, और वो अपनी जहालत की बुनियाद पर, मुशरिकीन मक्का ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की, अपनी जहालत की बुनियाद पर मुखालफत की औस और खजरज ने, लेकिन उनमें से बहुत सारे लोग मुसलमान हो गए। और मिन हैसिल कौम, जिन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की वो यहूद मदीना थे। लिहाजा अब यहूद मदीना को बराह रास्त खिताब किया जा रहा है, चूँकि ये मदनी सूरत है सूरतुल बकरा, और उनको खिताब किया जा रहा है या बनी इसराइल,
ए औलाद इसराइल, यानी वो जो पूरी नस्ल अब तक चल रही है और वो अपने आप को समझते हैं कि हम ही लोग हैं जो इस दुनिया में भी, दुनियावी एतबार से भी और उखरवी एतबार, फिर बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बना ली हुई थी कि हम नहनु अबनाउल्लाहि व अहिब्बाउहु, कुरान कहता है, कहते थे कि हम अल्लाह के औलाद हैं, अल्लाह के बेटे हैं, अल्लाह के चहेते हैं, लिहाजा हमें कुछ नहीं होगा। और कुरान ने जा बजा उनके इन गलत ख्यालात का तज़किरा भी किया है और उनके अकायद और उनके ख्यालात और गलत तसव्वुरात उनका रद्द भी किया है, लेकिन यहाँ इब्तिदा जो हुई है वो इनाम से हुई है। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, याद करो उस नेमत को, अनअमतु अलैकुम। अब होता यह है, इंसानी नफ्सियात है, इंसान को कुछ मिल जाए ना तो एक दो दिन तो शुक्र करता है कि शुक्र है मिल गया, वो दुनियावी नेमत मिले या उखरवी नेमत, दीन की नेमत मिले, कोई भी नेमत मिले इंसान को, तो इंसान इब्तदाई तौर पर बड़ा शुक्रगुजार होता है, जो भी अता करने वाला हो, जो भी देने वाला। लेकिन अगर वो कुछ अरसा के लिए उसके पास रह जाए तो वो यूं आदी होता है उस नेमत का कि वो ये समझना शुरू कर देता है कि मेरा इस्तेहकाक था ये नेमत हासिल करना, अपने आप को उसका मुस्तहक समझना शुरू हो जाता है और ये समझता है कि मैंने ये जो कुछ भी मेरे पास है ये मेरे पास होना चाहिए था, मैं मुस्तहक हूं। और यूं उसके वो अपनी अपना इस्तेहकाक समझते हुए आहिस्ता आहिस्ता ना सिर्फ अता करने वाले को भूलना शुरू हो जाता है, बल्कि फिर एक वक्त आता है कि वो अता करने वाले के साथ बेनियाजी का ऐसा रवैया इख्तियार करता है कि फिर उसकी कोई बात मानने के लिए तैयार भी नहीं होता। ये आप देख लीजिए दुनियावी तौर पर, इब्तदान आपके आपकी कामयाबी के अंदर जिन लोगों का दखल है, आपके असातिज़ा, आपके जितने भी मोहसिनीन दुनिया में हों, एक दफ़ा आपको बड़ा लगेगा कि इसने बड़ा एहसान किया है, लेकिन जब वक्त गुजरता जाएगा तो फिर तो आपको लगेगा कि मैंने जो कुछ किया है मैं अपनी मेहनत पर मैंने हासिल किया है और मेरा इस्तेहकाक था और मैंने जो जो चीज़ हासिल की है। वक्त गुजरने के साथ साथ हो सकता है कि एक वक्त आए को आपको ये याद भी ना रहे कि मोहसिन असल में कौन था जिसके ज़रिए से आप इस मुकाम तक पहुंचे हैं। यही हाल बनी इसराइल का हुआ कि चूंकि एक लंबा अरसा, सदियां गुजरी, नस्ल दर नस्ल तक इनके अंदर दुनियवी और दीनी दोनों तरह की क़यादत और सियादत इनके पास थी, लिहाजा इन्होंने उसको अपना इस्तेहकाक समझना शुरू कर दिया था कि हम तो हैं ही आलिम व फाजिल। देखिए तीन तरह का इनका गलबा था, इल्मी एतबार से इनका रोब और दबदबा पूरे अरब के ऊपर, सियासी एतबार से भी इनका रोब और दबदबा था। उसकी वजह यह है कि वो कबायली निज़ाम के अंदर सबसे ज्यादा मुत्तहिद और मुनज़्ज़म कौम यही थी, लिहाजा इनका सियासी एतबार से भी गलबा था और ख़ास तौर पर मदीने के इर्द गिर्द, और लोग इनसे बहुत मुतासिर होते थे। और फिर तीसरी चीज़ जिस पर इनका गलबा था वो था माली, और माली तौर पर जिसका गलबा हो तो जाहिर है जो गरीब गुरबा होते हैं वो तो सारी उनकी बात सुनते हैं। तो तीनों एतबार से ये उस वक्त भी, हालांकि ये ओवरऑल जवाल का शिकार थे, लेकिन इन तीनों एतबार से मदीना के इर्द गिर्द इनको एक खास वो मुकाम हासिल था। अब अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि उस नेमत को याद करो, और ये इतना फरमा दिया जाता कि नेमत को याद करो तो वैसे तो काफी था कि नेमत को याद करो। याद करवाई जाती है वो बात, हर शख्स खाना खाता है, हर शख्स अपने घर में रहता है, हर शख्स अल्लाह की बहुत सारी नेमतों से मुस्तफीद होता है। उमूमी इनामात भी अल्लाह के इतने हैं कि हम अगर गिनना शुरू कर दें तो हम उनको गिन नहीं सकते, अल्लाह के इनामात हैं। और इनाम दो तरह का होता है, यहां ये उसलूब को मलहूज रखिए, इस उसलूब को समझने के लिए ये बात जरूरी है। इनाम दो तरह का होता है, एक इनाम वो होता है जो लेने वाले का इस्तेहकाक होता है, उसकी किसी कारकर्दगी पर दिया जाता है या कुछ। और अगर ये सूरह फातिहा के ज़मन में पहले भी बात आ चुकी कि वो इनाम जो उसका इस्तेहकाक हो, किसी कारकर्दगी की बुनियाद पर उसको दिया जाए, या कोई माकबिल मुआहदा हो उसकी बुनियाद पर दिया जाए जो उसको देना ही था, वो भी इनाम होता है, लेकिन वो इनाम अदल कहलाता है, वो एहसान नहीं कहलाता। दूसरा इनाम वो है, होता वो भी इनाम है, दूसरा इनाम वो है जो लेने वाले का कतन इस्तेहकाक नहीं होता, ना उसने कोई कारकर्दगी दिखाई होती है, ना कोई माकबिल मुआहदा होता है, बल्कि अता करने वाला खालिस अपनी अता से, बगैर किसी माकबल मुआहदे के और बगैर किसी वजह के, बगैर किसी इस्तेहकाक के अगर अता करने वाला अता फरमा दे तो वो भी इनाम ही होता है, लेकिन वो अदल नहीं होता, वो एहसान होता, उसके हक से ज्यादा देना ये एहसान।
अब अल्लाह करीम असल में ये बता रहे हैं बनी इसराइल को कि तुम्हें जो कुछ अता हुआ है, अनअमतु अलैकुम, ये तुम्हारे किसी इस्तेहकाक की वजह से तुम्हें नहीं मिला था। तुम्हारा को ना कोई नस्ली इस्तेहकाक था, ना तुम्हारे इल्मी और सियासी गलबे की वजह से कोई बात थी, ना ये कि तुम माल ज्यादा कमाते हो कोई ऐसी बात थी। अनअमतु अलैकुम, तुम मालिक को भूल ही गए, अता करने वाले को तुम भूल गए। ये जो कुछ तुम्हें अता हुआ है, नस्ल दर नस्ल जो फजीलत अता हुई है, ये इनाम असल में मैंने तुम्हें अता किया है। ये अता करने वाले की अता है, ये उसका फजल है, ये उसका एहसान है, ये कोई तुम्हारे इस्तेहकाक की बुनियाद पर नहीं मिला। और इससे एक बात ये भी समझ आ गई कि जो नेमत याद करवाई जा रही है वो उमूमी नेमत नहीं है, वो कोई खसूसी नेमत है। खास बात ही लोग याद करवाते हैं और आम बात तो नहीं याद करवाई जाती। अल्लाह करीम याद करवा रहे हैं तो इसका मतलब है खुसूसी फजल हुआ था। जो आगे छठे रुकू की इब्तिदा में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, में तुम्हें जहानों के ऊपर फजीलत अता की थी, तो वही गोया खुसूसी नेमत अल्लाह ताला ने उनको दी थी। लेकिन यह नेमत छिन जाती है। नेमत जो अता होती है वह अता करने वाला किसी वक्त भी छीन लेता है। फजीलत मिली थी, खास वजह से मिली थी और खास वक्त के लिए मिली थी, लेकिन साथ ही कहा गया था वह ऊफू ब्याहदी ऊफी ब्याह, देखो मशरूत थी, गैर मशरूत नहीं थी। अता थी, तुम्हारा कसब नहीं था, तुमने कमाई नहीं थी ये फजीलत, ये इनाम तुम्हारे इस्तेहकाक की बुनियाद पर नहीं मिला था, बल्कि अल्लाह ताला की अता थी। और अता भी थी मशरूत, क्या शर्त थी? ऊफू ब्याहदी ऊफी ब्याह देखो, तुम मेरा वादा पूरा करो, मैं तुम्हारा वादा पूरा करूंगा। ये कौन सा वादा है? उमूमी बात तो इस सिलसिले में यही है कि ये वही वादा है कि अल्लाह की बंदगी करेंगे, जो वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, या फिर जो इब्तिदाए आफरीनिश आलम अरवाह में अल्लाह ने हमसे वादा लिया था कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? कालू बला, सब ने कहा था अल्लाह तू ही रब है। वही वादा है उमूमी। लेकिन जब हम तौरात को देखते हैं, क्योंकि ये बनी इसराइल के साथ खास तनाजुर में बात हो रही है, तो इस खास तनाजुर में जब बात करते हैं तो तौरात के अंदर वादा लिया गया था कि एक नबी आएंगे, उस नबी की तुमने पैरवी करनी है। ये वादा लिया गया था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी का वादा। उसका जिक्र तौरात में भी है, किताब इस्तिस्ना के अंदर मुफस्सिरीन हवाला देते हैं उसका कि बाब नंबर 18 में ये जिक्र है कि मैं उनमें से उन्हीं के भाइयों में से, उनके लिए उन्हीं के भाइयों में से एक नबी मबूस करूंगा और उसके मुंह में अपना कलाम डालूंगा, तो जब भी वो तुम्हारे अंदर आए तो तुम उसकी बात सुनना और उसकी पैरवी करना। ये वादा अल्लाह ताला ने तौरात में लिया था। और कुरान में भी सूरह आराफ के अंदर अल्लाह करीम ने उसका जिक्र किया है कि तुम्हारे पास एक नबी आएगा। सूरह आराफ की आयत नंबर 157 है जिसमें अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل, कि वो वादा ये है कि तुम्हारे पास एक नबी आएगा, नबी उम्मी, तो मोमिन वो हैं जो इत्तेबा करेंगे उसकी। और ये कौन नबी है? النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل, तौरात और इंजील के अंदर लिखा हुआ है कि ये नबी आएंगे और उनकी पैरवी करनी पड़ेगी। फिर आगे खसूसियात बताई हैं आयत नंबर 157 के अंदर कि वो यामुरुहुम बिल मारूफ व यनहाहुम अनिल मुनकर व युहिल्लु लहुम अत्तय्यिबात व युहर्रिमु अलैहिम अल-खबाइथ व यदअउ अनहुम इसरहुम वल अग़लाल अल्लती कानत अलैहिम। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियात, उनको नेकी का हुक्म देंगे, वो उनको बुराई से रोकेंगे, उनके उनके लिए जो खबीस चीज़ें हैं, नापाक चीज़ें, वो हराम कर देंगे, पाकीज़ा चीज़ें उनके लिए हलाल कर देंगे, और उनके ऊपर जो बोझ पड़े हुए हैं वो उनके उतार देंगे, और जो उनके ऊपर जंजीरें पड़ी हुई हैं जिनके ये कैदी बने हुए हैं वो भी तोड़ डालेंगे। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत बताई। और फिर फरमाया कि अब को जो लोग फल्लदीना आमनू बिही, जो लोग उस नबी के साथ ईमान लाएंगे, ये सूरह आराफ की, सूरतुल आराफ की आयत नंबर 157 है। फल्लदीन आमनू बिही व अज़रूहू व नसरूहू,
जो लोग उस नबी पर ईमान लाएंगे और उनकी मदद करेंगे, ये वादा है असल में, उसकी मदद करेंगे। वत्तबउन नूर अल्लज़ी उन्ज़िल मअहू, और उस नूर की पैरवी करेंगे जो अल्लाह ताला ने उनके साथ नाजिल किया यानी कुरान पाक। फ़ाउलाइक हुमुल मुफ्लिहून, वो कामयाब होंगे। अल्लाह करीम ने उस वादे का जिक्र फरमा दिया कि ये वो खास वादा है। वैसे तो अल्लाह करीम ने सारे नबियों से वादा लिया था, ये तो बनी इसराइल की बात हो रही, सारे नबियों से वादा लिया था, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 81 के अंदर किया है कि आलम अरवाह में अल्लाह ताला ने सारे नबियों को इकट्ठा करके पूछ लिया था कि मेरा हुक्म तुम्हारे पास आएगा और वो तो तुम मानोगे, और थुम्मा जाकुम रसूलुम, फिर तुम्हारे पास एक रसूल आएगा। अल्लाह अकबर, सारे नबियों को कहा कि तुम्हारे पास एक रसूल आएगा, फिर तुमने وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, तुम्हें किताब मिलेगी, तुम्हें हिकमत दानाई अल्लाह की तरफ से अता होगी। ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ, फिर एक तस्दीक करने वाला रसूल आएगा। لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ, तुमने उसकी लाजमन उस पर ईमान लाना है और लाजमन उसकी मदद करनी है। ये वादा सिर्फ बनी इसराइल से नहीं, ये सारे अंबिया से भी है। और फिर अल्लाह ताला ने तो इकरार लिया था और पूछा था कि क्या तुम अकरार तुम वाखज तुम दाली का आला इसरी, क्या तुम इसको मेरी तरफ से एक मुआहदा समझकर कबूल करते हो और इकरार करते हो। कालू अकरर ना, सब ने कहा था हम इकरार करते हैं, सारे नबी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा जब हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला को तौरात पढ़ते हुए देखा, तौरात का कोई टुकड़ा कागज का पढ़ते हुए देखा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे फारूक रजी अल्लाह ताला ने फरमाया था मूसा अलैहि सलाम अगर खुद भी आ जाएं तो उनके पास कोई चारा नहीं सिवाय मुझे मानने और मुझ पर ईमान रखने के और मेरी तालीमात का की इत्तेबा करने के, और कोई चारा, लिहाजा कोई नबी आ जाए। और इसका एक सबूत वो है कि जब हज़रत ईसा अलैहि सलाम तशरीफ लाएंगे तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती की हैसियत से आएंगे। अब वो नबी आया है, यह है वो वादा जो कहा जा रहा है कि औफू ब्याहदी ऊफी ब्याहदिकुम, तुम मेरा वादा पूरा करो, मैं तुम्हारा वादा पूरा करूंगा। अगरचे बहुत सारे लोगों ने, मुफस्सरीन ने यह भी जिक्र किया है कि तौरात में यह था कि तुम मेरा हुक्म मानते रहो, शाम की जो सरजमीन है वो तुम्हें हमेशा के लिए मैं दे दूंगा, और तौरात के अंदर ये वादा था, शाम की सरजमीन इनसे छीनी, फलस्तीन से छीना, इनसे सारी ज़मीनें छीनी, मैदान तीह के अंदर इनको जो है वो दर्द बदर फिरना पड़ा, जंगलों की खाक छाननी पड़ी, बहुत कुछ इनको करना पड़ा, और वो सब कुछ भी इसलिए था कि इन्होंने अल्लाह का वादा पूरा नहीं किया। लिहाजा वाऊफू ब्याहदी ऊफी ब्याहदिकुम का ताल्लुक जिस तरह मुस्तकबिल के साथ है, इसी तरह उनके माजी के साथ भी है, जहां जहां उसने वादा नहीं पूरा किया और इसकी वजह से अल्लाह ताला ने भी उनका वादा नहीं पूरा किया। वाइया या फरहबून, और मुझे ही से डरो। इस आयत में है फरहबून, अगली आयत के आखिर में है वाइया या फत्तकून, इनमें फर्क है, मैं आगे अर्ज करता हूं। फरहबून मुझसे डरो, फत्तकून उसका मतलब मुझे या सिर्फ मुझसे डरो, वाइया या फत्तकून उसका मतलब भी मुझसे डरो, लेकिन दोनों में एक थोड़ा सा फर्क है, मगर ये आयत पढ़ लें तो फिर उसको समझने में आसानी हो जाएगी। वह आमिनु बिमा अंज़ल्तु मुसद्दिकन लिमा मअकुम, अब ये वही हुक्म हो रहा है बनी इसराइल के हवाले, तुम्हें मैंने हुक्म ये भी दिया था, तुम्हें इनाम दिया था, इनाम देने के साथ तुम्हारे साथ ये शर्त लगाई थी कि वादे पूरे करते रहना है, और ख़ास तौर पे ये वादा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे तो उन पर ईमान लाना है, ये वादा तुमने किया था। और आमिनु बिमा अंज़ल्तु, उस वादे की तफसील ये है कि तुम ईमान लाओगे बिमा अंज़ल्तु, जो मैं नाजिल करूंगा, जो कुछ मैंने नाजिल किया है तुम उस पर ईमान लाओ, ये वादा था। मुसद्दिकन लिमा मअकुम, और ये उसकी तस्दीक भी करता है जो तुम्हारे पास है। देखिए, जो पहली किताबों की तस्दीक है वो दो एतबार से है, खास तौर पे यहां जिस तनाजों में बात हो रही है, ये तस्दीक दो एतबार से है। एक तो ये समझ लीजिए कि अल्लाह ने नाजिल क्या किया है, नाजिल तो अल्लाह ताला ने कुरान किया है, और यहां पर जो हुक्म दिया जा रहा है तस्लीम करो मानो, वो सिर्फ कुरान को तस्लीम करने का हुक्म नहीं दिया जा रहा, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्लीम करने का हुक्म भी दिया जा रहा। उसकी वजह यह है कि पूरा तनाजुर यह बता रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से गुफ्तगू हो रही है, और ऐसा तो था ही नहीं कि वो कुरान को माने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना माने,
या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माने और कुरान को ना माने, वो ना कुरान को मानते थे ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते थे, लिहाजा इन दोनों में कोई फर्क नहीं है। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे मुराद लें, क्योंकि आगे है वला तकूनू अव्वला काफिरिन बिही, उसके साथ कुफ्र करने वाले पहले शख्स ना बनो। तो बिही की ज़मीर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी हो सकती है और कुरान की तरफ भी हो सकती है, दोनों ही इससे मुराद हो सकते हैं। लेकिन एक हकीकत को जब हम ज़हन में रखते हैं तो फिर मसला हल हो जाता कि बुनियादी तौर पर इससे मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, वैसे तो दोनों में कोई फ़र्क नहीं। उसकी वजह यह है कि पूरी तारीख में ऐसा तो हुआ है कि नबी आए हैं और किताब कोई नहीं आई, ऐसा कभी नहीं हुआ कि किताब आई हो और नबी कोई ना आया, ऐसा नहीं कभी हुआ। लिहाजा जिक्र किताब का हो तो साहिब किताब खुद ब खुद उसके अंदर शामिल है, क्योंकि ये मुमकिन ही नहीं है पूरी तारीख के अंदर कि अल्लाह ताला किताब नाजिल कर दे और उसके साथ कोई साहिब किताब नबी ना मबूस फरमाए। नबी पहले मबूस होता है, किताब बाद में आती है, बल्कि नबी मबूस होते आए हैं, किताब हर एक पर नाजिल नहीं हुई, किसी पर किताब आई है किसी पर नाजिल नहीं हुई। तो इसका मतलब यह हुआ कि वामिनु बिमानजल तुम सद्दिकल लिमा माकुम का मतलब यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी लाई हुई किताब दोनों पर ईमान लाओ, ये वादे के अंदर शामिल था और यही हुक्म दिया जा रहा है। लिहाजा आइंदा भी कोई शख्स अगर कहे कि मैं अल्लाह के कुरान को मानता हूं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानता, उसके ईमान की कोई हैसियत नहीं। कोई शख्स कहे कि मैं अल्लाह के कुरान को मानता हूं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को नहीं मानता, उसके ईमान की भी कोई हैसियत नहीं। तो ईमान वो है कि जिसमें ये दोनों लाजिम मलजूम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी। और तस्दीक मैंने अर्ज किया दो तरह से है, एक तो तस्दीक इस एतबार से कि जितनी साबका किताब मुसद्दिकल लिमा माकुम, पूरे कुरान में ये बार बार आया है कि कुरान साबका किताबों की तस्दीक करता है, कुरान साहब का किताबों की तस्दीक करता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब का किताबों की तस्दीक करते हैं, हम भी तस्दीक करते हैं, हमें भी हुक्म दिया गया है कि सब पर ईमान लाओ। तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह की किताबें जो नाजिल हुई हैं उनको मुनज़्ज़ल मिनल्लाह मानना और वो जिस तरह कुरान नाजिल हुआ है इसी तरह उनका नुज़ूल तस्लीम करना, ये है तस्दीक करने का मतलब। और अल्लाह का कुरान तस्दीक करता है कि पिछली सारी किताबें अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा थी। ये अलग बात है कि बाद में उन्होंने तहरीफ कर ली, और जिस जिस चीज़ में तहरीफ हुई वो भी कुरान बताता है सूरह माईदा के अंदर, और अल्लाह ताला ने बड़ी तफसील के साथ, और सूरह आल इमरान की इब्तिदा में भी वहाँ हम जाएंगे तो वहाँ अल्लाह ताला ने बड़ी तफसील के साथ इस बात को वाज़ेह किया है कि एक वक्त में इन्ना अंजलना तौराता फीहा हुदं व नूर, तौरात भी हमने नाजिल की थी उसमें भी हिदायत थी उसमें भी नूर था। अल्लाह अकबर। इसी तरह फरमाया व अंजलना अल इंजील फीहि हुदं व नूर, हमने इंजील नाजिल की उसमें भी हिदायत है और उसमें भी नूर। लेकिन अब जो है वो अंजलना इलैकल किताब, अब हमने ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तरफ किताब नाजिल की है, ये सूरतुल माईदा बयान हुआ, मुहैमिनन अलैही, अब ये जो कुरान है ये उनके ऊपर मॉनिटरिंग करेगा, ये निगरान है। अब उनकी उन किताबों को इस एतबार से तो तस्दीक हो गई कि वो सारी की सारी अल्लाह की तरफ से नाजिल होने के एतबार से सच्ची किताबें, लेकिन उनके सारे जो मंदरजात हैं ये मशमूलात हैं वो सारे के सारे सही हैं, ये उनमें से कितने सही कितने गलत हैं ये कौन बताएगा, ये कुरान बताएगा। इसी तरह वंजलना तौरात वल इंजील सूरह आल इमरान के अंदर के शुरू में फरमाया, और फरमाया मिन कबल हुदल लिन्नास, ये पहले थी हिदायत का सामान लोगों के लिए, मिन कबल हुदल लिन्नास व अनजल अल फुरकान, अब अल्लाह ने ये फुरकान नाजिल कर दिया है, अब क्या सच है क्या झूठ है ये फुरकान बताएगा। लिहाजा उनकी तस्दीक करने का मतलब ये नहीं है कि उनको आज भी बायस हिदायत समझा जाए, वो अपने वक्त में बायस हिदायत थी और किताबें कुतुब हिदायत थी, अब वो कुतुब हिदायत नहीं है, अब किताब हिदायत है तो सिर्फ अल्लाह का कुरान है। एक तो इस एतबार से तस्दीक, दूसरा तस्दीक का ये मतलब है कि उन किताबों में जा बजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी की पेशींदगोई की गई थी, आपका जिक्र मौजूद है, लिहाजा आप जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए हैं तो गोया वो सारे तज़करे जहां जहां पे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी तस्दीक करती है उन तज़करों की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद वो तस्दीक है तौरात और इंजील और जबूर के उन इशारात की जिनमें कहा गया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे, और एक नबी जब आएगा
अल्लाह ताला उनको उनके हाथ पर फतह भी अता फरमाएंगे, और वो जो आखिरी नबी जिसका सब लोग इंतज़ार कर रहे थे वो यही थे। और अल्लाह ताला ने आगे फरमाया कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएं तो जानते थे, पहचानते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ये वही है, लेकिन हसद की वजह से कि हमारी नस्ल में से नहीं है। मैंने अर्ज़ किया कि हज़रत इसहाक के बेटे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद बनी इसराइल कहलाई, और ख़ास तौर पर यहूदी कहते हैं उनके जो बड़े बेटे का नाम था यहूदा, तो उनकी जो औलाद है वो यहूदी कहलाए। बिलउमूम सारे बनी इसराइल वही मशहूर ज़्यादा हुए, और ये इनका पहले भी, ये 12 की 12 बेटों की जो औलादें हैं इनका भी आपस में इख्तलाफ रहा है, और ये जो नस्ली तासुब है इनके दरमियान में भी चलता रहा है। और ये जो पहले पारे के आखिर पे जाके जिक्र होगा तालूत का, कि अल्लाह ताला ने तालूत को बादशाह बनाया, तो तालूत को भी इन्होंने नहीं माना, और उसको ना मानने की वजह यह थी कि वो दूसरे बेटे की औलाद में से था, वो यहूदा की औलाद में से नहीं था, वो बनू लावी जो उनका एक दूसरा बेटा था लावी उनकी औलाद में से था, लिहाजा उसको नहीं माना। तो ये नस्ल तो पूरी की पूरी बनी इसराइल है, लेकिन असल जो यहूदी अपने आप को उसमें से भी ज्यादा मखसूस करते हैं, ये यहूदा की औलाद। लेकिन ओवरऑल यहूदी और बनी इसराइल ये कम बेश एक ही चीज़ है, अल्लाह ताला बनी इसराइल कह के इनका जिक्र करता है, और फिर कहीं कहीं अल्लाह ताला ने डिफ्रेंशिएट किया है कुरान में कि लकद कफर अल्लदीन कालू इन्ना नसारा, जो कहते हैं ईसाई हैं वो भी बनी इसराइल में से हैं, जो कहते हैं हम यहूदी हैं, अल्लदीन हादो जो यहूदी हुए खुद यहूदी बन गए वो भी सारे के सारे बनी इसराइल हैं। तो बनी इसराइल की जब बात होती है तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी इन्हीं के अंदर मबूस किए गए, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इंजील के अंदर वो फरमान कि बनी इसराइल की जो खोई हुई भेड़ें हैं उनको मैं रास्ता दिखाने के लिए आया हूँ। तो इसका मतलब यह है कि जब बनी इसराइल की ओवरऑल बात हो तो इससे जो ओवरऑल सारे ही मुराद हैं इसमें, बनी इसराइल यहूद भी और ईसाई भी सब मुराद हैं, लेकिन स्पेसिफिकली जब बात की जाती है तो इससे मुराद यहूद है। चूंकि जिस वक्त ये आयात नाजिल हुई हैं तो ये यहूद मदीना इससे मुखातिब थे, इसलिए हम इससे मुराद वो यहूद लेते हैं कि इसमें कोई ईसाई तो वहां पे मौजूद नहीं थे। वला तकूनु अव्वल काफिरिन बिही, अच्छा ये जो बात है अहद की बात हुई, इसमें इमाम कुर्तुबी का एक इशारा मैंने लिखा हुआ है, वो इमाम कुर्तुबी कहते हैं कि इसकी तख़सीस करने की ज़रूरत नहीं है कि इसका मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मखसूस तौर पर सिर्फ यही वादा, क्योंकि अगर हम ये मखसूस कर लें ना कि सिर्फ यही वादा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लें तो फिर बाकी चीज़ें उसमें से एक्सक्लूड होने का इम्कान होता है, लिहाजा इसकी तख़सीस करने की ज़रूरत नहीं है, इसको उमूमी तौर पर अल्लाह का अहद करार देना चाहिए। और अल्लाह का अहद क्या है, वही है कि अल्लाह तू हमारा रब है, अल्लाह नबी भेजे तो मानना है, अल्लाह किताब नाजिल फरमाए तो मानना है, हर चीज़ को तस्लीम करना है, इसको उमूमी तौर पर ये अहद रहने दें। तो इसमें ज़्यादा जामईयत है, उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान भी शामिल है, उसमें कुरान पर भी शामिल है, ये अल्लामा कुर्तुबी का ख्याल है। वला तकूनु अव्वल काफिरिन बिही, और उसको उस पर पहले काफिर ना बनो, इससे ज़ाहरी तौर पर मफहूम ये निकलता है कि पहले काफिर ना बनो, दूसरे तीसरे बनना तो बन जाओ, यानी इब्तदान कुफर ना करो, बाद में अगर करना हो तो कर लेना, ऐसा नहीं है, ये इससे मुराद नहीं। और फिर अगर उनको कहा जा रहा है कि वला तकुनु अव्वल काफिरिन बिही, तो इसका क्या मतलब, एक तो ये जो अव्वल है पहला काफिर, इसके बारे में इसका जो इस्तेमाल है अरबी जुबान में उसको समझ लीजिए कि दो तरह से अरबी जुबान में अव्वल का इस्तेमाल होता है, एक तो इस्तेमाल होता है जैसे यहां इस्तेमाल हुआ है अव्वल काफिर, यानी उसके साथ जो इस्म आता है वो वाहिद होता है और नकरा होता है, अव्वल काफिरिन वाहिद भी है और नकरा भी है, तनवीन आ गई। और बाज़ औक़ात वो जो इस्म आता है वो जमा होता है और मारफा होता है, जैसा कुरान में है इन कान लिर्रहमानी वलदुन फ़अना अव्वलुल आबिदीन, अल्लाह की कोई औलाद होती तो मैं सबसे पहला इबादत करने वाला होता, अव्वलुल आबिदीन, तो वहां भी अल आबिदीन मारफा भी है और जमा भी है। अगर तो अव्वल आए इस उसलूब में जैसे अव्वलुल आबिदीन आया, तो उसका मतलब ये होता है कि वो जो अव्वल है बस वो वाहिद वो है सबसे पहला, इसके अलावा और कोई उससे पहला नहीं, सबसे पहले वाहिद
वो अकेला है, इसके अलावा कोई और हो नहीं सकता, ये मफहूम उस वक्त कायम होगा जब इसके बाद आने वाला इस्म वो मारफा हो और वो जमा हो, इस उसलूब में आए अव्वलुल आबिदीन। लेकिन अगर नकरा हो और मुफरद हो, जैसे यहां पे आया है अव्वला काफिरिन, तो फिर इसका मतलब ये होता है कि अव्वलीन कुफार में से, उन अव्वल लोगों में से जो उस तरह की बात कर रहे हैं, उसका मतलब ये भी हो सकता है कि सिर्फ वही पहले हैं, लेकिन उसमें और भी शामिल हो सकते हैं, उसमें कोई तख्सीस नहीं होती कि बस यही शख्स, यही कौम जिसको अव्वल कहा जा रहा है वही पहला है, उसके अलावा कोई और नहीं हो सकता। अगर नकरा आए तो उसके अंदर ये मफहूम की वसअत मौजूद होती है। लिहाजा एक तो इसमें यह वसअत मौजूद है कि सिर्फ पहले काफिर से मुराद ये नहीं है कि भाई यहूद पहले काफिर होंगे, उससे पहले कोई काफिर था ही नहीं, काफिर तो उससे पहले भी थे, मुशरिकीन मक्का ने कुरान का इनकार किया, मुशरिकीन मक्का ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया, अब मदीना में आके उनको कहा जा रहा है तुम पहले काफिर ना बनो, तो फिर इसका क्या मतलब है, काफिर तो पहले और भी थे। तो अव्वला काफिरिन, एक तो इस उसलूब से पता चला कि इसके अलावा भी और पहले काफिर हैं, तो इनको फिर क्यों कहा जा रहा है कि तुम अव्वल काफिर ना बनो, इसलिए कहा जा रहा है कि जो उनका कुफर था वो जहालत की बुनियाद पर था। अल्लाह अकबर, जितने लोगों ने कुफर किया है इससे पहले वो सब ने जहालत की बुनियाद पर किया, लेकिन ये सिर्फ ये लोग हैं कि जानते बूझते हुए इन्होंने कुफर किया। अल्लामा बेज़ावी ने इस पर बड़ी तफसील से बहस की है और वो फर्क नकल किए हैं कि पहले लोगों के कुफर में और इन लोगों के कुफर में क्या फर्क था, और इन लोगों का कुफर असल में बावजूद इल्म के इनका कुफर था। तो जहालत की बुनियाद पर कुफर, ये वही फर्क है जो गलती का फर्क पिछले रुकू में मैंने अर्ज किया, एक गलती निस्यान की बुनियाद पर होती है, एक गलती तकब्बुर की बुनियाद पर हुई। तो तकब्बुर की बुनियाद पर, तकब्बुर का मतलब ये नहीं है बड़ा बना के, बतरुल हक वगमतुन्नास, हक का इनकार करना और लोगों को हकीर समझना, इस बुनियाद पर गलती हुई। अब इसी तरह एक तो कुफर और इनकार वो है जो आदमी लाइल्मी की वजह से करता, तो कुफार का लाइल्मी की वजह से था हट धर्मी, यानी कुफारे मक्का का कुफर लाइल्मी की वजह से था, जिहालत की वजह से था। अरबी का एक मकूला है अन्नासु आदाउ लिमा जहिलू, ये तो उमूमी फितरत है इंसान की कि हर शख्स उसका दुश्मन होता है जिसके बारे में लाइल्म होता है। तो लाइल्मी ये भी एक दुश्मनी और नफरत की बुनियाद होती है, लेकिन ये उतनी खतरनाक नहीं होती। असल खतरनाक वो शख्स होता है जो जानते बूझते हुए इनकार करे। लिहाजा इस उसलूब का मतलब यह है कि गलती तो और लोगों ने भी की है इनकार करने की, वह अव्वला काफिरिन भी, और असल गलती करने वाले तुम हो सबसे पहले, क्योंकि तुम्हारे पास इल्म है, इससे पहले लोगों के पास तो इल्म नहीं था। उन लोगों ने, अगर औस और खजरज के कुछ लोगों ने इनकार किया है तो उनका इनकार भी जहालत की बुनियाद पर है, मुशरिकीन मक्का का इनकार भी जहालत की बुनियाद पर है, लेकिन तुम्हारा इनकार वो बावजूद इल्म के है, लिहाजा असल बदबख्त तुम हो। वला तकूनु अव्वला काफिरिन भी, ये मतलब है इसका। और या दूसरा मतलब ये हो सकता है जो मुफस्सिरीन ने लिखा है कि मिन हैसिल कौम, कुफर करने वाले, जैसा कि मैं पहले अर्ज कर चुका हूं कि मिन हैसिल कौम जो कुफर करने वाले लोग थे वो यहूद थे। औस और खजरज के बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया था। जब आप देखते हैं बैत अकबा उला और बैत अकबा सानिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत करने वाले, जो मक्का के अंदर वो जो घाटी है मिना के पास, उस घाटी में जिन लोगों ने जाके बैत की थी नबूवत के 11वें साल और नबूवत के 12वें साल, वो दोनों बैत जो किस्म की जो बैत हुई है वो बैत करने वाले लोग औस और खजरज से थे। इसका मतलब ये है कि वो, उन्होंने तो मिन हैसिल कौम या मिन हैसिल कबीला और ख़ानदान के तौर पर तो उन्होंने इनकार नहीं किया, उनके तो बहुत सारे लोग पहले ही मुसलमान हो गए थे और फिर और भी बहुत से मुसलमान हुए। अगरचे यहूद में से कुछ इनफिरादी तौर पर फर्दन फर्दन लोग मुसलमान हुए, लेकिन बहसियत कौम जिसने इनकार किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो ये यहूद मदीना थे, बनू कैनका, बनू कुरैज़ा और बनू नज़ीर, इन्होंने बतौर कबीला के, बतौर गिरोह के किया। तो दो एतबार से अव्वल काफिर हुए, एक तो इल्म होने के बावजूद इन्होंने इनकार किया इसलिए अव्वल काफिर, या फिर दूसरी बात यह हो सकती है कि अव्वल काफिर ये इस बुनियाद पर हुए कि इन्होंने मिन हैसिल कौम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया। इसलिए फरमाया जा रहा है वला तकूनु अव्वल काफिरिन बिही, अब तुम जब कुफर करोगे तो फिर लोग तुम्हारी तरफ देखकर, लोग जो हैं वो कुफर करेंगे
क्योंकि ये उलमा थे, इनका गलबा था। और जब भी किसी कौम के जो साहिब फजीलत लोग हैं या कायद किस्म के लोग हैं, जो लीडर लोग हैं, वो जब कोई एक ख़ास किस्म का नुक्ता नज़र रखते हैं तो लोग भी उनके पीछे चलते हैं। अल आवाम कल अनआम, लोग तो हैवानात की तरह होते हैं, चौपायों की तरह होते हैं। और अन्नास अला दीन मुलूकहिम, अरबी का मकूला है कि लोग तो होते हैं अपने बादशाहों के दीन पर, बादशाह जिसकी तरफ लेके जाते हैं वो भी उसी तरफ चल पड़ते हैं, सरदारों की तरफ। वला तश्तरू बि आयाती थमनन कलीला, और मेरी आयतों के बदले में थोड़ा मूल वसूल ना करो। वला तश्तरू, इश्तरा जो है वैसे तो बै और शरा अरबी जुबान में दो अलग अलग लफ्ज़ हैं, इश्तरा खरीदने के लिए आता है और बै बेचने के लिए आता है, लेकिन इश्तरा इस ये दोनों पर बोला जाता है, बेचने के लिए भी और ख़रीदने के लिए भी। अगर इसका लफ्जी तर्जमा करें तो ये बनेगा वला तश्तरू, और ना खरीदो भी आयाती मेरी आयतों के बदले में सामानन कलीला थोड़ी कीमत, यानी मेरी आयतों के बदले में थोड़ी कीमत खरीदो ना। क्या मतलब? मेरी आयतों को थोड़ी कीमत के बदले में ना बेचो। अब इसका मतलब भी ये नहीं है कि ज्यादा कीमत मिल जाए तो फिर बेच दो, थोड़ी कीमत में ना बेचो। थोड़ी कीमत इसलिए कहा गया है कि दुनिया कायनात की हर चीज, चाहे वो दुनिया दुनियावी एतबार से जितनी मर्जी कीमती नजर आ रही हो, वो अल्लाह के दीन के मुकाबले में उसकी कोई हैसियत नहीं, जितना मर्जी बड़ा फायदा हो। इसलिए कि पूरी दुनिया भी अगर मिल रही हो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान तुम्हारे जहनों में है कि लौ कानत दुनिया तअदिलु इंदल्लाहि जनाह बउज़तिन, अगर इसकी दुनिया की हैसियत एक मच्छर के पर के बराबर भी होती, मा सका मिन्हा काफिरन शरबत मिन मा, तो अल्लाह ताला किसी काफिर को एक घूंट पानी का ना देता। तो इसका मतलब यह है कि पूरी दुनिया की तमाम नेमतें अगर इकट्ठी कर दी जाए तो इनकी हैसियत अल्लाह के नजदीक एक मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है, अगर होती तो फिर अल्लाह ताला ना देता, तो इसका मतलब है उसके मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। इसलिए कहा जा रहा है कि तुम जो भी वसूल करोगे वो थोड़ा ही होगा। वला तश्तरू बि आयाती थमनन, इतनी थोड़ी कीमत मेरे दीन की, मेरी आयतों की ना लगाओ। इससे क्या मुराद है? असल में वो किरदार उनका बयान किया जा रहा है। उन्होंने एक तो इनकार किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कुरान का, और इससे पहले जो तौरात और इंजील की आयात उनके पास आ चुकी थी, एक अरसे तक वो उसी के जिम्मेदार बनाए गए थे और एक अरसे तक उसको लेके चलते रहे। इसकी तफसील भी सूरतुल माईदा के अंदर आएगी। उनका बिमस्तुहफिज़ू बिही, उनको उनकी हिफाजत का जिम्मेदार बनाया गया था, यानी तौरात और इंजील की हिफाजत के जिम्मेदार उनके उलमा थे। ये सिर्फ कुरान का एजाज है कि इसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने खुद लिया है, उसकी हिफाजत के जिम्मेदार वो थे। अब वो हिफाजत के जिम्मेदार थे, उन्होंने उसके बदले में आहिस्ता आहिस्ता किरदार उनका तब्दील होता गया। उन्होंने अल्लाह के कुरान को और अल्लाह की जो तौरात है और इंजील है उसके हुक्मों को छोड़कर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपने वक्ती मुफादात के लिए और दुनियावी मुफादात के लिए, जिसको कहते हैं वेस्टेड इंटरेस्ट, मादी मुफाद के लिए, उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता आहकाम के अंदर नरमी करनी शुरू कर दी। जहां देखना कि कोई दुनियावी फायदा है वहां पे कोई आयत कहीं छुपा लेनी, कहीं उस किसी आयत को किसी के साथ मिला देना, और ये एक तर्ज अमल इख्तियार किया और बुनियादी तौर पर जहन में ये रखा कि वक्ती फायदा हासिल होना चाहिए और अल्लाह के कुरान की खैर है, अल्लाह की आयात की खैर है, इसको हम बाद में देख लेंगे। एक तर्ज अमल है, और वो उसकी अल्लाह ताला ने अगली आयत में वजाहत की है कि किस तरह से तुम ये करते थे, कि ये थोड़ी कीमत किस तरह से वसूल की जाती थी। या तो अल्लाह की आयतों को, हक और बातिल को खल्त मल्त करके, पता ही ना चलने दें किसी को हुआ क्या है। अल्लाह अकबर, वला तलबिसुल हक बिल बातिल, बातिल को हक के साथ खल्त मल्त ना करो, इसको ना मिलाओ। वो अंग्रेजी का एक मकूला है कि इफ यू आर अनेबल टू कन्विंस देम, कन्फ्यूज देम। अगर आप किसी को कायल नहीं कर सकते ना, तो उनको कन्फ्यूज कर दें। तो बस ये हक और बातिल को खल्त मल्त करना, आयत ठीक पढ़ना और मफहूम गलत बयान कर देना, और लोग ताकि कन्फ्यूज हो जाएं और बात समझ में ना आए। तो जो अल्लाह की आयतों के जरिए से जो अपना माली मुफाद है
समझ लीजिए पूरी तारीख के अंदर, ये बनी इसराइल की तारीख हो या उम्मत मुस्लिमा उम्मत मुहम्मदिया की तारीख हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस चीज़ ने उम्मत का बेड़ा गर्क किया है वो ये मादी मुफाद है। और मादी मुफाद की वजह से अगर अल्लाह के हुक्म को पसे पुष्ट डाला जाएगा, वो आप मिन हैसिल कौम डालें या बतौर फर्द आप डालें, जब भी अल्लाह की आयात को पसे पुष्ट डाल दें कि मुझे फायदा मिल जाए थोड़ा सा, हमेशा उस कौम का बेड़ा गर्क हो जाता। कौमी सतह पर देख लें कहां कहां हमारे बेड़े गर्क हुए हैं, कहां कहां हमारी कौम का नुकसान हुआ है, कहां कहां हमें खसारे उठाने पड़े हैं। हर उस जगह खसारा उठाना पड़ा है जब अल्लाह के अहकाम को पीछे रखते हैं और अपने वक्ती मुफाद को सामने रखते हैं। बेशुमार मिसालें इसकी। तो वो कौम कैसे कैसे उस खसारे से निकलेगी? तो ये थोड़ी कीमत यही है वसूल करना। वला तश्तरू बिआयाती थमनन कलीला, जितना मर्जी बड़ा फायदा हो जाए, जितना मर्जी बड़ा फायदा हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अजान हो जाए ना, इनफरादी सतह पर अर्ज कर रहा हूं, अजान हो जाए तो कोई शख्स उठ के उसी वक्त नमाज पढ़ने चला जाता है। काम कर रहा था, काम छोड़ा, काम छोड़ के नमाज पढ़ने चला गया। अल्लाह का हुक्म आ गया और अल्लाह का हुक्म पहले, काम बाद में। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला उसके काम मुकम्मल करवाने में उसका मददगार हो जाता है। दूसरा शख्स ये करता है कि काम कर रहा था, ऊपर से अजान हुई, वो कहता है कि कोई नहीं नमाज बाद में पढ़ लेंगे, पहले ये मैं काम मुकम्मल कर लूं। काम को तवज्जो देता है, काम को तरजीह देता है और अल्लाह के हुक्म को मुअख्खर कर देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं फिर उसके हाथों को कामों से भर देता हूं। सारी जिंदगी लगा रहता है वो, उसके काम खत्म नहीं होते, मौत आ जाती है। ये नहीं समझते हम कि ये क्या हुआ हुआ है। अल्लाह ताला ने फरमाया वमन अअरद अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़ंका, जो मेरी याद से मुंह फेर ले, और याद क्या है, अक़ीमिस सलात लिज़िक्री, याद तो हर चीज है लेकिन खास याद क्या है, वो नमाज है। अक़ीमिस सलात लिज़िक्री, मेरी याद के लिए नमाज कायम किया करो। अगर नमाज कायम है तो इसका मतलब मेरी याद कायम है, याद कायम है तो जिंदगी की फराखियां और खुशहालियां कायम है। वमन आरदान जिक्री फाइन लहू मईशतन जन का, जो मेरी याद से मुंह फेरता है उसकी मईशत तंग कर देती है, हर चीज के अंदर तंगी आ जाती है। हाथ तंग करता है, मेरा हाथ बड़ा तंग रहता है, भी तंग क्यों ना रहे, हमने किया क्या है, हमने तर्ज अमल ये इख्तियार किया है थोड़े फायदे के लिए, हम अल्लाह का हुक्म छोड़ देते। यही हरकत बनी इसराइल ने की थी। यही हरकत अगर बनी इसराइल ने की तो अल्लाह ताला ने उनसे दुनियावी उखरवी दीनी सब किस्म की सियादतें क़यादतें छीन ली, उनका हर किस्म का एजाज छिन गया। तो अब ये उम्मत वसत उम्मत मुहम्मदिया जो उम्मत खैर है, ये उम्मत शर बनने में इतनी ही देर लगती है जितनी देर उनको लगी है। हम अगर उस तरह का किरदार अदा करेंगे तो समझ लीजिए फिर हम उम्मत खैर नहीं है, हम खैर उम्मत नहीं है बल्कि हम शर उम्मत है। अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए। वाइया या फत्तकून, और मुझ ही से डरो। मैंने अर्ज किया पिछली आयत में फरमाया वाइया या फरहबून, यहां फरमाया वाइया या फत्तकून। वहां पे बात हुई थी वादे की, वादे की पाबंदी की, और एक उमूमी और इजमाली बात थी। यहां पे जो बात हुई है, यहां अल्लाह की आयात की पाबंदी की बात हुई है, यहां पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने की बात हुई है और उसके इनकार से बचने की बात हुई है, गोया उसी की तफसील है। फर्क यह है कि ये जो इरहाब है फरहबून रा हा बा के मादे के साथ, इसका मतलब ये होता है कि किसी शख्सियत के अजमत व जलाल की वजह से और उसकी हैबत की वजह से किसी खौफ में मुबतला हो जाना, उसको इरहाब कहते हैं। यही वजह, ये जो दहशतगर्दी है तो, और इसके लिए भी लफ्ज इरहाब इस्तेमाल किया जाता है कि आपको किसी चीज से दहशत आ रही हो, खौफ आ रहा हो, तो उसकी जलालत की वजह से आ रहा हो या किसी भी वजह से, किसी भी शख्सियत के रोब दबदबे दहशत की वजह से आप खौफजदा हो रहे हो तो वो इरहाब होता है। तो अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि दुनिया में जिस भी चीज से तुम्हें डर लगता है उससे डरने की क्या जरूरत है। वहां एक खशियत भी लफ्ज आता है इरहाब और इत्तेका के अलावा,
और अल्लाह ताला ने सूरतुल माईदा के अंदर फरमाया है वला तख्शबुन नास, लोगों से ना डरो, वख्शौनी मुझसे डरो, तुम्हें लोगों से खौफ आता है वो क्या कर देगा, वो कर दे, वो हमें पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे, वो फलां कर देंगे, इधर ये हो जाएगा, वो फलां हमारा ये नुकसान कर देंगे। अल्लाह अकबर। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था जब बच्चे थे, अभी उनको समझा रहे हैं दीन की असल समझा रहे, कहते हैं क्या बेटे, या गुलाम, ए लड़के सारी दुनिया इकट्ठी हो जाए कि तुझे नुकसान पहुंचाना है, अल्लाह न चाहे तो तुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता, और सारी दुनिया इकट्ठी हो जाए कि तुझे फायदा पहुंचाना है, अगर अल्लाह न चाहे तो दुनिया सारी की सारी तुम्हें कोई फायदा नहीं पहुंचा सकती। ये यकीन तो हमारे ईमान का हिस्सा है, लेकिन हमारा ईमान कहां रहा? असल तो मसला यही है। अल्लाह अकबर। हम डरते हैं चीजों का को एवेल्युएट करके, हम डरते हैं किसी भी चीज की उसकी जो खतरनाकी है उसको देखकर हम चीजों से डरते हैं। टैंक बंदूक से डरना या किसी टैंक बंदूक वाले से डरना जिनके पास असला, कोई असले वाला मुल्क हो या असले वाला शख्स हो, बात एक ही है, ये इरहाब है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि किसी और से नहीं डरना, मुझसे डरना। और इत्तेका ये है, तकवा ये है कि अगर तुम जो तर्ज अमल इख्तियार कर रहे हो उसका जो नतीजा निकलने वाला है कि तुम्हारा अल्लाह नाराज हो जाएगा, उस नाराजगी से डरो, अल्लाह की नाराजगी से बचो। जब तुम उसके हुक्मों की खिलाफ वर्जी करोगे जो साहिब जलालत है, जिसके पास सारी कुदरत और ताकत है, जब तुम उसके हुक्म की खिलाफ वर्जी करोगे तो क्या नतीजा निकलने वाला है, उससे अगर जो कोई शख्स डरे, फत्तकून, तो तकवा है, यानी अल्लाह की नाराजगी से बचना, और अल्लाह की नाराजगी की वजह से जो दिल के अंदर इंसान को एक बेचैनी पैदा हो जाती है किसी भी साहिब जलालत के, वैसे आपको उसके से खौफ नहीं आ रहा लेकिन आपने उसकी नाफरमानी कर दी। इसको यूं समझ लीजिए कि वालिद साहब जो बड़े शफीक भी होते हैं और बड़ी मोहब्बत भी होती है, टॉफियां भी लेके देते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन बच्चे से जब गलती हो जाती है तो वो घर नहीं दाखिल होता, वो घर के दरवाजे पे छुपता है, कभी उधर छुपता है, उधर छुपता है। क्यों? उसको समझ आ जाती है कि मुझसे ये गलती हुई है और इस गलती के नतीजे में मुझे जिस नाराजगी का सामना है मैं उसको कैसे बर्दाश्त करूंगा। ये जो तबीयत के अंदर खौफ पैदा होता है ये इत्तेका होता है किसी की नाराजगी से बचने के लिए, नतीजे की वजह से। ये मैं बात पहले भी कर चुका हूं कि लुगत के एतबार से अगर देखें तो वका यकी, ये जो तकवा से इसका मादा है, उसका एक माना होता है नतीजे की वजह से डरना। अगर हम इसको उमूम पर महमूल करें तो इसका मतलब ये होगा कोई भी चीज, किसी चीज का नतीजा है। बंदूक से हम इसीलिए डरते हैं कि बंदूक का कोई शक्ल खौफनाक नहीं होती, टैंक की कोई शक्ल खौफनाक नहीं होती, उसमें से निकलने वाला बारूद खौफनाक है, उसका नतीजा खौफनाक है। अगर वो निकल आए और किसी को लग जाए तो फिर उसके जाहिर है खौफनाक नतीजे निकलते हैं, इसलिए हम उससे डरते हैं। इसी तरह पानी का काम है डबो देना, पानी खौफनाक नहीं होता, उसके डबो देने की सलाहियत ये खौफनाक होती है, नतीजा। लिहाजा हम बच्चों को रोकते हैं, नहीं उधर नहीं जाना। अला हाजिल कयास, आग जलाती है उसका नतीजा, इसलिए हम आग से डरते हैं, हालांकि आग खौफनाक नहीं है। और अगर दिल में अल्लाह का खौफ आ जाए, इंसान चीजों के नतीजे की वजह से ना डरे बल्कि अल्लाह की नाराजगी के नतीजे से डरे, अगर यह खौफ इंसान के दिल में आ जाए तो इसका एक जो उखरवी फायदा होना है वो तो होना है, दुनियावी फायदा भी एक होता है, और वो ये है कि दुनिया की चीजें अपने नताइज बदल देती, वो नतीजे तो सारे अल्लाह के हाथ में है ना। फिर ऐसा हो सकता है कि अगर आपके दिल में सिर्फ अल्लाह का खौफ हो, दुनिया की किसी चीज का खौफ ना हो नतीजे के एतबार से, तो किसी और की नाराजगी से बचने की फिक्र ना हो बल्कि सिर्फ अल्लाह की नाराजगी से बचने की फिक्र हो, तो फिर अशिया अपने नताइज बदल देती हैं। फिर हो सकता है कि बंदूक किसी के पास हो, फायर भी हो जाए लेकिन नुकसान ना हो, टैंक किसी के पास हो, हत्ता के एटम बम भी किसी के पास हो, वो चल भी जाए तो वो कोई नुकसान नहीं दे सकता, अगर तुम्हें नतीजे के एतबार से खौफ सिर्फ अल्लाह की जात का और उसकी नाराजगी का हो। अशिया नताइज बदल देती हैं। ऐसा हो सकता है कि आग ना जलाए, ऐसा हो सकता है और ऐसा हुआ।
आसमान दुनिया ने देखा एक इंसानी तारीख का अनोखा वाकया कि सारी दुनिया ने और वक्त के बादशाह ने अपनी पूरी कुव्वत लगा के उसको जलाना चाहा और वो नहीं जला। अल्लाह अकबर। क्यों? कि जिसके हाथ में उसका नतीजा था उसने कह दिया था कि या नारुकूनी बर्दम व सलाम अला इब्राहिम, पानी डबोता है लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को और उनकी कौम को नहीं डबोया, हालांकि उसका काम डबोना है। नतीजा बदल जाता है। ये तो तारीख के छोटे छोटे वाकयात हैं जो हमें बताते हैं कि नतीजा बदल जाता है। और ये फर्क है कि ना तो किसी की अजमत व जलाल के एतबार से किसी से डरो, वैया या फरहबून, सिर्फ मुझसे डरो, वैया या फत्तकून, ना नाराजगी से बचने के एतबार से किसी और से डरो। सारी दुनिया नाराज होती है तो हो जाए, अल्लाह नाराज ना हो। अगर अल्लाह नाराज नहीं हुआ, सारी दुनिया नाराज हो गई, तो कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं गवाया। और अगर दुनिया को राजी कर लिया, अल्लाह नाराज हो गया, अल्लाह अकबर, तो कुछ भी नहीं बचा। ये है फर्क फैया या फरहबून, कि आप किसी की हैबत और जलाल से डर रहे हैं तो सिर्फ अल्लाह का जलाल और अजमत इस काबिल है कि उससे डरा जाए, वैया या फरहबून। और अगर किसी की नाराजगी के बचने की फिक्र पड़ी हुई है तो वो फिक्र भी सिर्फ अल्लाह की नाराजगी से बचने की होनी चाहिए, किसी और की नहीं होनी चाहिए। वला तलबिसुल हक बिलबातिल वतक्तुमुल हक वअंतुम तालमून, और ना ही हक और बातिल को आपस में खल्त मल्त करो। एक तो उमूमी रवैया मैंने अर्ज किया, जैसे पहले अर्ज किया कि आप किसी को समझ ही ना आने दें, हक और बातिल को इस तरह खल्त मल्त कर दें कि ना सही बात पता लगे ना गलत बात पता लगे, लोग हमेशा कंफ्यूज ही होते रहे, पता नहीं क्या सही है क्या गलत। वही रवैया बनी इसराइल वाला अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए, उम्मत मुहम्मदिया के उलमा ने ले लिया। एक वक्त था कि बनी इसराइल के उलमा भी अल्लाह के हुक्म पर मिनो अन अमल करते थे और पाबंदी करते थे। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने हिल्लत और हुरमत के उसूल भी बदल दिए, उन्होंने फतवे भी अपनी मर्जी से देने शुरू कर दिए। और इस वजह से अल्लाह ने कुरान में कहा कि उन्होंने अपने अहबार और रोहबान की बंदगी शुरू कर दी। और वह अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाली रिवायत तो आपको मालूम है कि जब उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये पढ़ते सुना, अभी अदी बिन हातिम ईसाई थे, मुसलमान नहीं हुए थे, तो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तिलावत करते सुना, इत्तखज़ू अहबारहुम रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह, उन्होंने अपने उलमा और दरवेशों को अल्लाह को छोड़कर रब बना लिया, अल्लाह को छोड़कर। तो वो हैरान हुए, उन्होंने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि हमने तो रब नहीं बनाया, किसी ने भी रब नहीं बनाया, मौलवी तो मौलवी है, वो रब तो नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बताओ कि जब मौलवी फतवा देते थे, बनी इसराइल के मौलवी जो फतवा देते थे, हलाल को हराम बना दिया, हराम को हलाल बना दिया, तो तुम लोगों ने उनकी पैरवी की ना, कि जो मौलवी कहता है वो ठीक कहता है, किसी से नहीं पूछना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुक्म, अल्लाह का क्या हुक्म है, मौलवी ने फतवा दे दिया उसी पर अमल किया। उन्होंने कहा ये तो किया, अहल्लू लहुमुल हराम व हर्रमु अलैहिमुल हलाल, हलाल को हराम किया, हराम को हलाल किया फतवे देके, वत्तबऊहु, और लोगों ने उनकी पैरवी की। तो कहते हैं हां ये तो किया, लोगों के मौलवियों के फतवे भी ना पूछे, उनके फतवों पर भी अमल ना करें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ालिका इबादतुहुम इय्याहुम, यही तो उनकी बंदगी है, यानी हुक्म तो अल्लाह का मानना है, अल्लाह का हलाल और हराम, हलाल और हराम वो है जो अल्लाह का हलाल और हराम करता हो या फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हलाल और हराम करता है, किसी और के पास तो अथॉरिटी नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अथॉरिटी अल्लाह ने दी है, अभी जो आयत मैंने आयत नंबर 57 सूरतुल आराफ की आपके सामने पढ़ी, तय्यबात वयुहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, हलाल तय्यबात को हलाल करार देता है और खबाइस को हराम करार देता है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अथॉरिटी मिली अल्लाह की तरफ से, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये अथॉरिटी ना मिली होती तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाने से भी कोई चीज़ हलाल हराम नहीं होती, उनको अल्लाह ने अथॉरिटी दी। लिहाजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको हलाल हराम फरमा दे वो हलाल हराम हो जाता, लेकिन और लोग अगर कोई कहें हलाल हराम तो ये बंदगी है उनकी। तो एक तो इन्होंने दीन को अपनी मर्जी से मरोड़ लिया,
और वह तक तुम उलहक्का के हक को छुपा ही लिया। सच्ची बात किसी को बताओ ही ना, कोई ऐसी बात करो जैसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक जोड़ा आ गया, उन्होंने बदकारी की थी, और हालांकि यहूदियों को इस बात का इख्तियार था कि वो अपने जो जाती मसाइल हैं वो अपनी शरीयत के मुताबिक हल कर सकते थे, उनको मिसाक़े मदीना के तहत ये इख्तियार दिया गया था, लेकिन उनका ख्याल था कि हम चलते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो हो सकता है बच जाए, वो कोई किसी अमीर ख़ानदान का हो, तो उसको वो बचाना चाहते थे रजम की सजा थी। तो तौरात के अंदर जो सजा आई थी वो रजम की थी, यानी उसको पत्थर मार मार के मार दो अगर शादीशुदा जोड़ा हो। अब वो आ गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तौरात में क्या सजा है। वो आए जो कहते हैं जी ये इन्होंने ये गड़बड़ की हुई है, ये बदकारी के मुर्तकिब हुए हैं, तो इनको क्या सजा देनी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तौरात में क्या सजा है। कहते हैं जी तौरात में ये सजा है कि गधे पे बिठा के मुंह काला करके गलियों में फिरा दिया जाए, बस ये रुसवाई कर दी जाए तो ये सजा है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो तौरात के आलिम थे, मुसलमान हो चुके थे, पास बैठे थे, उन्होंने कहा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ बोल रहे, ये झूठ बोल रहे हैं, इनसे कहें तौरात ला के दिखाओ। ले आए तौरात, उस पर उंगली रख दी आयते रजम के ऊपर, उधर से भी पढ़ दिया इधर से भी पढ़ दिया, अल्लाह अकबर, यानी ये पता ही ना चले किसी को। फिर जब कहा गया कि उंगली उठाओ तो उंगली के नीचे आयते रजम थी, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौरात के मुताबिक फैसला किया कि उनको रजम कर दिया जाए, और वो रजम किया गया उसको। तो कहने की बात यह है कि एक तो हक को छुपाना है, और दूसरा है खल्त मल्त करना कि आयत सही पढ़ो और अब मफहूम अपनी मर्जी का ले लो, और हक और बातिल इस तरह से गड़बड़ कर दो कि लोग कंफ्यूज हो जाएं कि असल चीज क्या है। वला तलबिसुल हक्का बिल बातिल वतक्तुमुल हक्का वअंतुम तालमून, यानी जो कुछ वो कर रहे होते हैं उनको मालूम होता है हम क्या कर रहे हैं। और एक तो ये उमूमी बात है, उमूमी तर्ज अमल है जो यहूद ने अपनाया, अल्लाह ताला हमें भी मुआफ़ फरमाए, और ज़ाहिर है जब ये कौम कोई ये तर्ज अमल अपनाती है तो उनके साथ यही होता। दूसरा ये है कि चूँकि मैंने अर्ज़ किया कि यहूदियों के पास इल्मी गलबा भी था, माली गलबा भी था, सियासी तौर पर भी और माशरती तौर पर भी ये गालिब लोग थे, लिहाजा जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके तशरीफ़ लाए मदीना में तो इर्द गिर्द के कबाइल के जो जुहला थे वो मसला पूछने के लिए इनके पास आते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको तौहीद की दावत दी और वो जो जाहिल अकवाम जाहिल कबाइल थे वो सारे के सारे मुशरिक थे, उनको जब तौहीद की दावत पहुंची तो वो आके इन यहूदियों से पूछते थे कि बताओ जिस तौहीद की दावत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते हैं क्या ये वही तौहीद है जो तुम बताते हो, क्योंकि तौहीद की दावत उनमें भी थी। और वो आके मसला पूछते थे इनसे, अब ये इनकार तो कर नहीं सकते थे, तौहीद तो वही थी। अब लिहाजा ये बावजूद इस बात के कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीद को गलत नहीं कह सकते थे, कहते थे ये वही तौहीद है जो हम बयान करते हैं, ये वही तौहीद है, बल्कि उससे भी खालिस तौहीद है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान। तो फिर वो पूछते थे फिर मसला क्या है, तुम क्यों नहीं मानते, तो कोई ना कोई ऐसी बात बता देते थे कि ये असल में अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, कि ऐसी कोई ना कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार के बारे में बात कर देते थे, आपकी ज़ात के बारे में ऐसी कोई बात करते थे जिससे वो लोग जाते हुए बावजूद इस बात के कि ये उनको बताते थे कि तौहीद वही है, लेकिन वो कंफ्यूज होकर चले जाते थे कि इसका मतलब है अच्छा इसको मानना नहीं है, है तो ये वही लेकिन इसको मानना नहीं है क्योंकि उसके अंदर वो खराबी, किसी को गुस्ताख कह दो, किसी को बड़ा कह दो, किसी को छोटा कह दो, किसी को इस तरह का कह दो, किसी को उस तरह का कह दो, कंफ्यूज कर दो लोग, बात सही करते हैं लेकिन असल में ये गलत लोग हैं, चले कंफ्यूज हो गए। ये हक और बातिल का खल्त मल्त कर देना ऐसा है, और ये यहूदियों ने किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर, और बावजूद इस बात के तस्लीम करते थे। और जो हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने चचा और अपने जो वालिद उनकी जो गुफ्तगू सुनी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कहते हैं ये वही है, सारी निशानियां पूरी हैं, ये वही है, आपस में गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा फिर इरादा क्या है,
कहीं मुखालफत करें। मुखालफत की वजह हक नहीं था, मुखालफत की वजह नस्ली तासुब था। बाकी हक को गड़बड़ कर देना या हक को छुपाना, यह सारा का सारा अपने उस नस्ली तासुब की बुनियाद पर था। अल्लाह ताला मुआफ फरमाए। और व अंतुम तालमून का मतलब यह है कि सबसे बड़ा मुजरिम वो होता है जिसको पता हो कि मैं क्या कह रहा हूं फिर भी गलत कह रहा हूं, मालूम हो उसको। देखें जाहिल की तो माफी हो जाएगी, ये वही दो किरदार जो पहले बात हो रही है, एक की गलती की बुनियाद तकब्बुर, एक की गलती की बुनियाद निसियान। निसियान बुनियाद हो, जहालत बुनियाद हो, तो फिर उसका तो हल है। जहालत तो खत्म हो जाती है, जो ही इल्म की रोशनी मिलती है तो जहालत के अंधेरे खत्म हो जाते हैं। लेकिन जो जाहिलियत का रवैया है कि बावजूद जानने के आप उसको तस्लीम ही ना करें, वान तुम तालमून, और अल्लाह का कुरान कहता तुम जानते भी हो और फिर तुम उसको तस्लीम नहीं करते, तो इससे बड़ा और कोई जुर्म नहीं है, इससे बच जाओ। अभी बात हो रही है, मैंने अर्ज किया कि इस रुकू में बात हो रही है दावत की, ये ना करो, ये ना करो, ये ना करो, बच जाओ इससे। वाकीमुस्सलात वातुज़्ज़कात वरकऊ मा राकीन, नमाज कायम करो, ज़कात दिया करो और रुकू करने वालों के साथ रुकू किया करो। असल में नमाज और ज़कात का हुक्म बनी इसराइल को भी दिया गया था। बाज़ लोगों का ख्याल है, बाज़ मुफस्सिरीन का, उनको जो नमाज का हुक्म दिया गया था उसमें एक तो बाजमात नमाज नहीं थी और एक रुकू उसमें नहीं था। लेकिन बहुत से मुफस्सिरीन का ख्याल यह है कि रुकू उसमें था, बाजमात नमाज अगरचे नहीं थी लेकिन रुकू उसमें था। रुकू इन्होंने खुद आहिस्ता आहिस्ता छोड़ दिया था और रुकू को खत्म कर दिया था। और एक फिरका तो यहूदियों का ऐसा है जो नमाज के वजूद को भी तस्लीम नहीं करता कि नमाज थी, और वो बिल्कुल बस खड़े होके वो कहते बस एक सजदा हमें हुक्म हुआ था, और सजदे की भी कैफियत उन्होंने हर तरह से चेंज कर ली थी। उनका ख्याल ये था किसी भी जगह आप जरा सा भी यूं माथे को साथ लगा लें दीवार के साथ और जरा सा खड़े हो जाएं और कंसंट्रेशन जो है वो अल्लाह की तरफ कर ले तो वो सजदे का वो इबादत हो गई। यानी उसके लिए किसी खास कैफियत और हैत की जरूरत नहीं है। जो लोग इसको तस्लीम करते भी हैं, आहिस्ता आहिस्ता ये सारा तसव्वुर गड़बड़ हो गया नमाज का। तो अल्लाह ताला ने सूरतुल माईदा के अंदर भी जिक्र किया है कि अल्लाह ताला ने जब वादा लिया बनी इसराइल से, वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीथाक़ा बनी इसराइल, अल्लाह ताला ने उनसे ये वादा लिया था कि तुम कामयाब हो जाओगे इन अक़मतुमुस्सलात व आतैतुमुज़्ज़कात, अगर तुम नमाज कायम करोगे और ज़कात अदा किया करोगे तो तुम कामयाब हो। अल्लाह ताला ने उनसे वादा किया था, इन्नी माकुम, मैं तुम्हारे साथ हूँ, लाइन अक़मतुमुस्सलात व आतैतुमुज़्ज़कात। तो इससे ये नतीजा निकला, ये मालूम हुआ कि नमाज और ज़कात इन पर बहरहाल फ़र्ज थी। उनकी कैफियत क्या थी वो ज़ाहिर है कि वो मुख्तलिफ थी, और बाद जमात उनको हुक्म नहीं दिया गया था बाद जमात नमाज पढ़ें। अब उनको ये कहा जा रहा है कि नमाज कायम करो और ज़कात दो, वही हुक्म जो पुराना था। अब नमाज वो होगी जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज कहे, उसको कायम करो, वातु ज़कात और ज़कात भी उसी तरीके से दो, वरकउ मअर राकीईन, और ये जो रुकू करने वाले मस्जिद में जाके रुकू करते हैं ना उनके साथ जाके रुकू करो, नमाज वहां जाके पढ़ो। गोया बाद जमात नमाज जो है उसकी ताकीद की जा रही है। एक तो रुकू करना, रुकू को उन्होंने अपने नमाजों से माइनस किया या उसकी शरीयत में था ही नहीं, इस बहस से क़त नज़र रुकू को यहूदी पसंद नहीं करते थे। और इसका एक मिसाल ये भी मिलती है कि वो जो मक्का के यानी यहूदियों के ज़ेर असर अरब के जो दीगर लोग थे, दीगर अकवाम, वो भी रुकू के बारे में मुख्तलिफ किस्म के ख्यालात रखते थे। इसकी एक मिसाल अबू दाऊद शरीफ की एक रिवायत में मिलती है कि जब बनू सकीफ मुसलमान हुए हैं ना, ये जो ताइफ वाले बनू सकीफ जब मुसलमान हुए हैं, तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनका एक डेलीगेशन आया। ये वही हैं बनू सकीफ जिनके बारे में जो पहाड़ों का फरिश्ता आया था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके ऑफर की थी कि आप अगर हुक्म फरमाएं तो मैं दो पहाड़ों के दरमियान इस बस्ती को पीस दूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि नहीं, मुझे उम्मीद है कि इनकी औलादों में से पहले ईमान निकलेंगे। तो ये लोग मुसलमान हो गए, और मुसलमान होने के बाद एक वफद इनका आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। इन्होंने आके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ रायतें मांगी कि फ़िलहाल हमें रायत दे दें।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से कुछ रायतें दे दी और एक रायत इन्होंने ऐसी मांगी जिसके लिए हदीस के जो अल्फाज हैं उसके वज़ू माने अल्फाज हैं कि वो क्या रायत थी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाब से ये बात वाज़ेह हो जाती है। वो हदीस के अल्फाज हैं अल्ला युजब्बू, के उसका मतलब है झुकेंगे नहीं, उसका एक मतलब होता है झुकेंगे नहीं, अल्लाह युजब्बू, उनको ये रायत दे दी जाए कि वो झुकेंगे नहीं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके जवाब में ये फरमाया, अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है कि आपने फरमाया कि ला खैरा फी दीनिन लैसा फीही रुकू, उस दीन के अंदर कोई भलाई नहीं जिसके अंदर रुकू ना हो। तो इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने जो रायत मांगी थी वो रुकू ना करने की रायत थी कि हम नमाजें पढ़ेंगे, सजदे करेंगे, सब कुछ करेंगे, रुकू नहीं करेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सारे दीन की पूरी भलाइयां इकट्ठी कर ली जाएं वो एक तरफ, एक अकेले रुकू की भलाइयां एक तरफ, अल्लाह के सामने झुकना। इसका मतलब ये नहीं है कि रुकू जो है वो सारी भलाइयां सिर्फ रुकू की वजह से हैं, बल्कि इसका मतलब ये है कि पूरा दीन अल्लाह का और दीन की हर बात अपने अंदर वही खैर और भलाई रखती है जो पूरे दीन के अंदर है। वो सजदा हो तो सजदे के अंदर भी पूरे दीन वाली भलाइयां हैं, वो रुकू हो तो रुकू के अंदर भी पूरे दीन वाली भलाइयां हैं। तो कोई शख्स अपनी मर्जी से वो चीज छोड़ नहीं सकता, अगर वो दीन का हिस्सा है तो पूरा दीन उसके अंदर है। मैंने पहले भी ये मिसाल दी थी कि जो मशहूर मारूफ फिक्रा है पाकिस्तान में खास तौर पर कि इस्लाम में दाढ़ी है, दाढ़ी में इस्लाम नहीं, इस ये फिक्रा महल्ले नजर है, इस पर सोचने की जरूरत है। जिस शख्स ने कहा उसने खास तनाजुर में कहा और उसने हो सकता है अपने वीएन के एतबार से बात दुरुस्त कही हो, लेकिन हर वो चीज जो इस्लाम में है इस्लाम उसमें है, हर वो चीज जो इस्लाम में है इस्लाम उसमें है। यानी उस एक चीज की वजह से हो सकता है कि आप उस एक चीज की वजह से बख्शे जाएं, हो सकता है उसी एक चीज की वजह से पकड़े जाएं, यह हो सकता है। पूरा सारे का सारा दीन, उसकी एक मिसाल तो ये मैंने जो दी, ला खैर फी दीन लैस फी रुकू, कि उस दीन के अंदर कोई खैर नहीं जिसके अंदर रुकू ना हो। एक मिसाल वो है बुखारी शरीफ की हदीस, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तदखुलून अल्जन्नत हत्ता तुमिनू, तुम उस वक्त तक जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते जब तक तुम मोमिन ना बनो, वला तुमिनू हत्ता तहाब्बू, और उस वक्त तक तुम मोमिन नहीं हो सकते जब तक आपस में मोहब्बत ना करो, अवला अदुल्लुकुम अला शैइन इदा फअलतुमूहु तहाबबतुम, तो क्या तुम्हें मैं ऐसी चीज ना बताऊं कि जब तुम करने लगो तो तुम्हारी आपस में मोहब्बत हो जाए। गोया अब जो बताने जा रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जन्नत का टिकट है। यही हुआ ना कि जब तक तुम मोमिन नहीं होगे जन्नत में नहीं जाओगे, जब तक आपस में मोहब्बत नहीं होगी मोमिन नहीं होगे। तो तुम्हें मैं ऐसा नुस्खा बता दूं कि जब तुम वो नुस्खा इस्तेमाल कर लो तो तुम्हारी आपस में मोहब्बत हो जाए। क्या मतलब मोहब्बत हो जाएगी तो फिर ईमान आ जाएगा, ईमान आ जाएगा तो जन्नत मिल जाएगी। गोया जो बताने लगे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जन्नत का टिकट है। बताया क्या, फरमाया अफशु सलाम बैनकुम, आपस में ज्यादा ज्यादा अस्सलाम वालेकुम कहा करो। अब यह अस्सलाम वालेकुम ना बुनियादी ईमानियात में से है ना इस्लाम के बुनियादी अरकान में से है, यह तो इस्लाम का एक शार है। पूरा दीन उस पर अमल करने से अगर जन्नत मिल रही है तो इस छोटे से शियार पर अमल करने से भी जन्नत मिल रही है। वो अगर फाहिशा औरत कुत्ते को पानी पिलाने से जन्नत में जा सकती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुराने वक्तों की किसी फाहिशा औरत की बात की कि वो उसने कुत्ते को पानी पिलाया, उसने देखा कि कुत्ता जो है वो कीचड़ में मुंह मार रहा है, इतना प्यासा था, तो उसको समझ आई, उसने अपने जूते के साथ पानी निकाला, कुएं में से उसको पानी पिला दिया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया फगफर लहा, अल्लाह ताला ने उसको बख्श दिया। तो वही दीन एक बिल्ली को भूखा बांधने से जो जन्नत की खुशखबरी मिलती है कुत्ते को पानी पिलाने से, वही दीन एक बिल्ली को भूखा बांधने पर जहन्नम की खबर भी देता है। लिहाजा छोटा सा काम हो या बड़ा काम हो, जो काम दीन का है उसके अंदर पूरा दीन है। लिहाजा वरकाउ मार राकेईन, ये जो रुकू करना हम यही तो करते हैं,
कि इसकी कितनी अहमियत है, इसकी कितनी अहमियत है। बहस चलती है कि बाजमात नमाज वाजिब है, नमाज तो फर्ज है, अब बाजमात पढ़ना क्या यह भी फर्ज है? इसमें फुकहा ने बहस की, कोई कहता है फर्ज है, कोई कहता है वाजिब है, कोई कहता है सुन्नत मुअक्कदा है। अल्लाह अकबर भाई, ये कैटेगरीज तो मेरी आपकी बनाई हुई है ना, ये तो फुकहा की बनाई हुई है, फर्ज होता है कि वाजिब होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी शरीफ की हदीस है कि मेरा दिल करता है मैं लकड़ियां इकट्ठी करूं, तो मैं कहूं लकड़ियां इकट्ठी करके लाओ, फिर मैं किसी को हुक्म दूं कि वो आजान कहे, और जो जो लोग नमाज पढ़ने के लिए नहीं आते, मेरा दिल करता है कि मैं नमाज पढ़ाने के लिए अपनी जगह किसी और को खड़ा करूं और घरों का मुआयना करूं, जो जो शख्स घर में है नमाज पढ़ने नहीं आया मैं उनके घरों को आग लगा दूं। हम फर्ज और वाजिब और सुन्नत मुअक्कदा की बहस में पड़े, वो घर जल जाने के काबिल है जिस घर के लोग नमाज के वक्त नहीं आते मस्जिद में, वो जल जाने के काबिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये वही सुना रहे हैं, रहने दे इसको कि कितने दर्जे अफजल है, 25 दर्जे या 27 दर्जे के नमाज जो है जमात के साथ पढ़ेंगे तो एक रिवायत में आता है कि 25 गुना ज्यादा सवाब, एक रिवायत में आता है 27 गुना ज्यादा सवाब। भाई ये तो तरगीबात है ना, अगर नहीं पढ़ी मस्जिद में जाके, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है ला सलात लिजारिल मस्जिद इल्ला फिल मस्जिद, किसी भी ऐसे शख्स की नमाज कबूल नहीं होती जिसके करीब में मस्जिद मौजूद हो। मस्जिद मौजूद है वो मस्जिद नहीं जाता, घर में नमाज पढ़ता है, फरमाया उसकी नमाज भी ला सलात लिजारिल मस्जिद इल्ला फिल मस्जिद, मस्जिद में जाएगा तो नमाज होगी नहीं तो नहीं होगी, मस्जिद के पास बैठा हुआ है। अल्लाह अकबर, साहबी आया उसने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर दूर है लाने वाला कोई नहीं, तो खास तौर पे अंधेरे में ईशा के वक्त मुझे आना मुश्किल होता है, घर में पढ़ लिया करो। फरमाया हाँ पढ़ लिया करो, तुम माजूर हो, तुम्हें लाने वाला भी कोई नहीं तो कोई बात नहीं। तो जब वो जाने लगा तो फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा बुला लिया, इधर आओ। अजान की आवाज़ सुनाई देती? कहते जी वो तो सुनाई देती। तो फरमाया फिर मस्जिद में आना पड़ेगा, जैसे मर्जी आओ। अल्लाह अकबर, उसको मस्जिद में आना पड़ेगा। हम इस बहस में हैं कि फर्ज है कि वाजिब है कि सुन्नत मुअक्कदा है। भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही सुना रहे हैं, किसी को रायत नहीं दी जा रही। आपकी कोई ऐसी मजबूरी है कि आप मस्जिद में ना जाएं, तो फिर अल्लाह को जवाब दे लें क्यामत वाले दिन कि क्या जवाब देना है, वगरना अल्लाह का हुक्म तो है नमाज कायम करें, और नमाज कायम करने के हवाले से गुफ्तगू हो चुकी वही यकीमुन सलात के ज़िमन में कि नमाज कायम करने से क्या मुराद है। इसका मतलब यह है कि नमाज अपनी जुमला शरायत और सिफात के साथ अदा की जाए सुन्नत नबवी के मुताबिक। अगर कोई शख्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली नमाज नहीं पढ़ता, वैसे नमाज पढ़ता है, तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली नमाज नहीं है, वो अपनी नमाज पढ़ता है। कुछ लोगों से पूछा कितनी नमाजें पढ़ते हैं, कहता है जी कभी चार पढ़ लेता हूं, कभी तीन पढ़ लेता हूं। भाई अल्लाह के बंदे अल्लाह ने कितनी फर्ज की है? कहता जी पांच। तो बस वो कभी रह जाती है, कभी उधर रह जाती है। तो गुजारिश यह है कि जो शख्स पांच नमाजें नहीं पढ़ता, उसका मतलब यह है कि, बल्कि मैं तो कहा करता हूं जो पौने पांच भी पढ़ता है, ऐसे बात समझने के लिए, हालांकि पौने पांच क्या होंगी, जो पांच नमाजों से कम करता है वो किस वजह से करता है? अपनी मर्जी से करता है। चार पढ़ ली तो अपनी मर्जी से पढ़ी, तीन पढ़ी तो अपनी मर्जी से पढ़ी। अल्लाह ताला ने ना चार फर्ज किए हैं ना तीन फर्ज किए हैं, अल्लाह ने तो पांच फर्ज किए हैं। जो पांच पढ़ता है वो अल्लाह की नमाज पढ़ता है, जो चार पढ़ता है या साढ़े चार पढ़ता है या तीन पढ़ता है वो अपनी नमाज पढ़ता है, वो अल्लाह की नमाज नहीं पढ़ता। लिहाजा जब हम अल्लाह की नमाज ही नहीं पढ़ते फिर अल्लाह से तवक्को क्या रखते हैं? आप तीन पढ़ें या चार पढ़ें वो आपकी अपनी नमाज है, उसकी वजह अल्लाह का हुक्म नहीं है। अगर अल्लाह का हुक्म उसकी वजह होता तो फिर तो भाई पांच हैं, फिर इसके अलावा गुंजाइश ही नहीं है। फिर आपके हालात ठीक हों तो भी पांच हैं, ना ठीक हों तो भी पांच हैं, आप तंदुरुस्त हों तो भी पांच हैं, बीमार हों तो भी पांच हैं। ये पांच नमाजें मौत तक पौने पांच नहीं होती, ये चार नहीं होती, ये पढ़नी पड़ेंगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला मुझे और आपको समझ अता फरमाए। हुक्म तो दिया जा रहा है बनी इसराइल को बाकी मुसलात वातु ज़कात वरकाउ मा राकीईन, लेकिन ऐसा कोई भी हुक्म जो कुरान में आता है चाहे सबका अकवाम के जिम्मन में आए, वो हुक्म उम्मत मुहम्मदिया को भी है।
या लिहाजा इस आयत में गोया वो जाबता दिया जा रहा है कि अगर कोई शख्स उन नुकसानात से बचना चाहता है या कोई गिरोह या कोई उम्मत उन नुकसानात से बचना चाहती है जिन नुकसानात का सामना बनी इसराइल को करना पड़ा, तो उसके लिए जाबता ये है। और ये जाबता उनको बताया जा रहा है दावती रुकू के अंदर, जो मैंने अर्ज किया 40 से लेकर 46 नंबर आयत तक ये उनको दावत दी जा रही है, ये काम कर लोगे तो बच जाओगे। जाहिर है वो नहीं बचे, फिर आगे उनको चार्जशीट किया गया है, अगले रुकू से उसकी इब्तिदा होती है। अल्लाह ताला मुझे और आपको हम सबको कुरान समझने उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।